दोस्तों सलासर ट्रैक्टर टर्बो यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज आपने बताऊं मैं इस ट्रैक्टर में टर्बो लगाई थी, महीने का लगभग पहला टर्बो लगाई थी इसमें। और इसमें दिक्कत क्या आई, जो किसान भाई है या बात कहा है कि भाई टर्बो लगाए पास इसमें जिस तरह आवाज़ बदला है वो बीच में अपने आप को झरझर की आवाज़ आने लग जाए। इसका में कुछ टर्बो का फॉल्ट है या कोई और फॉल्ट है। ये भी आप चलाएंगे ना, देखेंगे, गर्म करेंगे एक बार ट्रैक्टर ने तो गर्म हो पास देखेंगे इसमें ये भी आवाज़ आओगी कि नहीं आओगी। इसमें महीने एक पहले टर्बो लगाई थी और 10-10 की एरो दोस्तों इसमें। एरो भी नहीं उठाने लग रहा ट्रैक्टर, एरो ने भी दोस्तों। पूरी खुली के जिया ना, मैं उरे तो बना दूँ, उरे तो जूम करने लग रहा हूँ इन्हें। अब आवाज देखनी है, पावर तो देखनी है नहीं के जो ये उछाला मारा उछाला कम है के। फिर ट्रैक्टर बैच भी रहा, खुल भी रही है। और जो इसमें टर्बो लग रही है दोस्तों, टर्बो अपना काम करना स्टार्ट कर रही है, फिलहाल वर्किंग करना स्टार्ट कर रही है टर्बो। देखो मिट्टी भी कित बगान लग रहा है ट्रैक्टर। सिर्फ ये एक बार गर्म करे हैं, गर्म करके ना देखेंगे। चलन दे, गरम कर दे, क्या क्या चलन दे, गरम कर दे ना पूरा। अरे ध्यान रखता रही है टेम्परेचर है। फाट पा फाट ले ले और दबजेगा यो। एरो भी थोड़ा मारने लग रही है दोस्तों। गेड़ा बगेड़ा मंगवाओ इसका के फिर कि मैं दाब मानगा यो दोस्तों। 960 किया परफॉर्मेंस है। हाँ देखो मिट्टी भी कित बगान लग रहा है ट्रैक्टर। और ले यार, रोका क्या था है, रोका क्या था और जाने दो। टेम्परेचर का नहीं ध्यान रखता रहो, ये कही हुई गरमाई गरमुई का नहीं ध्यान रखता रहो। तो दोस्तों ट्रैक्टर में कोई आवाज़ नहीं आई अभी तक तो। और ट्रैक्टर अच्छा गर्म भी कर दिया दाब के ना भाया भी है। फिलहाल अभी तक तो कोई आवाज़ आई नहीं है टर्बो में। तो जिस तरह ये भाई कह रहे थे, हाँ भाई टर्बो में आवाज़ आई है पल्ला। और टर्बो जो काम कर रही है अपना प्रॉपर तरीके से काम कर रही है अभी तक तो। और ना अभी तक कोई आवाज़ आई है। और ये इतना एरिया बह भी दिया। 2 किले ही लंबाई होगी जिसकी, 3 किले। अच्छा अच्छा, तो 2 किले बह दिए होंगे। 2 किले दोस्तों, पहले गेयर में भी और दूसरे गेयर में भी अच्छी तरह दबा के ना बह भी दी है। फिलहाल तक तो कोई आवाज़ आई नहीं है इसमें। और देखा और गर्म करेंगे और आगे आवाज़ आओगी कि नहीं आओगी टर्बो में के जी। यू एक ना इटली वाइब होता है
ना ना दूसरी कौन उठा इस पे। मिस्त्री आता सड़ा में पाओगा फिर तो इसका भी थोड़ा टुकड़ा है। हाँ ट्रैक्टर एक टर्बो की धक्को इट लेनी भाई बहुत होगा जी। दूसरे की तो बारी ये कड़ा है। ये तक तो फिलहाल कोई आवाज़ आई नहीं है दोस्तों। और जिस भाई ने आवाज़ सुनाई दी थी टर्बो की इन तो बात करांगे भाई रे। ठंडी है, ठंडे ट्रैक्टर में आवाज़ आई थी, गर्म ट्रैक्टर में आवाज़ आई थी वानू बता तू जो हैं 17-18 की आवाज़ आने लगी थी। नॉर्मल है, थार को लोड भी नहीं था, ठंडा ही ट्रैक्टर था। हर एक दिन था ना कंपटीशन था छोटा मोटा है तो उसमें चलाया जब आवाज़ आई थी, स्टार्टिंग में जब आवाज़ आई थी ना ओढ़ तो दूर रहे तो कर लिया था आदम मार लिया था ईब ईब ना उस दिन। हाँ वो छोटा मोटा कंपटीशन था, हाँ वो तो ज़्यादा आई थी। तो तक तो कोई आवाज़ आई नहीं है भाई। टर्बो तो ठीक काम कर रही है इसका।